राधे राधे सभी फ्रेंड्स। मैं बताना चाहता हूँ कि अनुलोम विलोम क्या है। अनुलोम विलोम यह योग है जिसके द्वारा आप अपने बॉडी को, मन को, दिमाग को, किडनी, फेफड़ा, लीवर सभी को आप मजबूत कर सकते हैं। तो चलो मैं बताना चाहता हूँ कि इसको कैसे करें। तो लेट्स स्टार्ट। पहले एक्सेल फ्रॉम द लेफ्ट नोस्ट्रल। इसका मतलब कि इससे सांस लेना है, फिर इससे छोड़ना है, फिर इससे लेना है, फिर इससे छोड़ना है, और इसी प्रोसेस को कंटिन्यू रखो एंड पर्टिकुलर सेट टाइम में, तो आपको 100% रिजल्ट मिलेगा। आपको किसी भी प्रकार की डिजीज हो 100% सही होगा। तो सब्सक्राइब नहीं, मैं यही बोलूँगा, सब्सक्राइब नहीं करोगे तब भी चलेगा, बट शेयर करना पड़ेगा। थैंक यू फॉर द वॉचिंग माय वीडियो। राधे राधे।